क्या आपको भी बहुत तेज हिचकियां लगती हैं? पर क्या आपने सोचा है कि अचानक से इतनी सारी हिचकियां आती क्यों हैं? हिचकियां आती हैं जब आपका डायफ्राम, वो मसल जो आपको सांस लेने में हेल्प करती है, इट सडनली स्पैज्म एंड दिस स्पैज्म मेक यू सक इन एयर क्विकली एंड योर वोकल कॉर्ड स्नैप शट एंड दैट साउंड कम। तो हिकअप्स क्यों आते हैं? You may be eating too fast, drinking fizzy drinks, swallowing air, or even sudden excitement. इजी लैंग्वेज में समझाऊं तो आपकी बॉडी कभी कभी ग्लिच कर जाती है, जिसकी वजह से ये हिकअप्स होती हैं। इट्स नॉट डेंजरस एट ऑल, इट्स जस्ट अनोइंग।